मिया मिठू, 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 चलो मिया मिठू, कुट खा रही है तुमने? गंदा बचाओगे, गंदा बचाओगे, गंदा मत हुआ, कोई शर्म आनी है तुम्हें? गंदा बचाओगे? अच्छा बच्चा बैठो, गंदा बच्चा नहीं है। मिया मिठू, मिया मिठू, मिया मिठू, मिया मिठू, खराब होने वाला ही जल्दा और दूसरा पजल चली होता जितने मिया मिठू, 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 तो बोल दी क्यों नहीं पढ़ूंगा नजारा का मिया मिठू, मिया मिठू, मिया मिठू, मिया मिठू, मिया मिठू, वो किधर गई है बेटी मजदूरी आई जाओगे मिया मिठू, जाओगे ना मिया मिठू, ये देखो उधर मिया मिठू, अगर तुम्हें सब कुछ मालूम था तो इस तरह से क्यों बिहेव कर रहे थे? मुझे कोमल अपनी बहुत हर्ट हुई है। इनकी तभी तो बदला ले सकते हैं हम दिखा होगा। एक तो हमारी शादी होगी तो कर ले तो करना किसी ने भी।
और मेरी बात हा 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 हा। बिल्कुल नहीं सोचना, वैसे भी नहीं, वरना वो सामने सड़क है, यहाँ तुमने इनकार किया, वहाँ अपनी जान दे। मियां मिठू। सबके साथ जुड़ मुझे ये तुम नहीं सुनना। गंदा बच्चा हो गया। शादी कर ले, हाँ। बस। अब मैं तुमसे कौन सा कह रहा मियां हूँ? मिठू। शादी करके वापस नहीं जाना है ना? हो जाएगा। बस उठो, हम शादी कर रहे हैं, नहीं कर रहे। एक सेकंड, मैं तुम्हें फोर्स तो नहीं कर रही ना? मुझसे प्यार करते हो? बस फिर चलो, चलो चलो जरा। Eu tô brincando.